अस्सलाम वालेकुम गाइस आज हम सीखेंगे कि रूबिक्स क्यूब के सेकंड लेयर को किस तरह सॉल्व करते हैं। इससे पहले शायद आपने वो वीडियो देखी होगी जिसमें मैंने बताया था कि रूबिक्स क्यूब के फर्स्ट लेयर को किस तरह सॉल्व करते हैं। तो वो फर्स्ट लेयर के वो जो मूव्स है वो मैंने लिखे। अब हम इस वीडियो में सीखेंगे कि रूबिक्स क्यूब के सेकंड लेयर को किस तरह सॉल्व करते हैं। अच्छा, शुरू करने से पहले मैं एक बात बता दूं कि रूबिक्स क्यूब को हम लेयर वाइज सॉल्व करते हैं। मतलब कि हमने पहले ये लेयर सॉल्व करना होता है, फिर ये सेकंड लेयर और फिर आखिरी थर्ड लेयर। अब हम इस वीडियो में जिस लेयर को सॉल्व करेंगे वो ये लेयर है। इसको मिडिल लेयर भी बोलते हैं और सेकंड लेयर भी। सही है। तो सबसे पहले मैं फर्स्ट लेयर को सॉल्व करता हूँ, वो आपने क्योंकि ये वीडियो उसके बारे में नहीं है। सही है। तो तब मैं आपको बताऊँगा कि सेकंड लेयर को किस तरह सॉल्व करना है। अच्छा, तो शुरू करते हैं। सही है। अच्छा, जब आपने फर्स्ट लेयर सॉल्व कर लिया ना, तो एक कलर को आप इस तरह आपके सामने आ जाएगा, ये मीनिंग कि एक कलर सॉल्व हो जाएगा। और अच्छा, इसका मतलब क्या कि ये किस तरह फर्स्ट लेयर हुआ। तो ये ज़रा आप देख लें। फर्स्ट लेयर मींस ये फर्स्ट लेयर है, मतलब कि ये सेंटर रेड है, तो रेड के सामने रेड कलर आ गया। इसी तरह ग्रीन के सामने ग्रीन कलर आ गया। फिर ऑरेंज के सामने ऑरेंज और ब्लू के सामने ब्लू। तो जब हम फर्स्ट लेयर सॉल्व करते हैं तो ऐसा छोटा सा टी बन जाता है इस तरह। ये आप देख सकते हैं ब्लू पर भी, आप देख सकते हैं रेड पर भी, और इस तरह ग्रीन और ऑरेंज पर भी। सही है। और इसके साथ एक सर्विस भी सॉल्व हो जाता है, मतलब कि हमने वाइट सॉल्व कर लिया। अच्छा, सेकंड लेयर के लिए आपने क्या करना है, जो पर्टिकुलर सरफेस आपने सॉल्व किया है पूरा, मतलब कि हमने यहाँ पर वाइट सॉल्व किया है ना, तो उसके बिल्कुल अपोजिट, इसके बिल्कुल अपोजिट है येलो। सही, हमने फाइंड कर लिया है येलो। अच्छा, तो आपने क्या करना है, इस वाली जगह को देखना है। इसको बोलते हैं एज। एज में दो कलर्स होते हैं ना। एज को, ये एक एज है, एक ये एज है, और एक ये। इसको कॉर्नर बोलते हैं। कॉर्नर में तीन कलर होते हैं ना। अच्छा, तो जो कलर आपने सॉल्व कर लिया उसके बिल्कुल अपोजिट, मतलब कि हमारा येलो, आपने एक नॉन येलो, सही है ना, एक नॉन येलो एज ढूंढना है। मतलब कि एक ऐसा एज जिसमें उस पर्टिकुलर सेंटर का कलर ना हो, क्योंकि इसका अपोजिट है, ये वाइट का अपोजिट है येलो। आपने अगर आपने पहले ब्लू कलर सॉल्व किया है तो उसका पर्टिकुलर एज कोई दूसरा कलर होगा। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि उस पर्टिकुलर एज का, उस पर्टिकुलर कलर का एज कि उसमें ना हो, मतलब कि येलो का, येलो सेंटर का एक ऐसा एज ढूंढना है जिसमें येलो कलर ना हो। तो वो ये है। अच्छा, इसकी बात करते हैं। यहाँ पर तो येलो है, अगर यहाँ पर भी हो, अगर यहाँ पर हो, एक जगह पर हो, तो उसको हमने नहीं छोड़ना, उसको हमने देखना ही नहीं है। अच्छा, हम ये भी सेलेक्ट कर सकते हैं, ये भी येलो सेंटर के बिल्कुल नज़दीक एज है, और इसमें भी येलो कलर नहीं है, इसमें एक ग्रीन है और एक ऑरेंज। अच्छा, इसको हम अब नहीं ले सकते, इसमें भी येलो कलर मौजूद है, और इसको भी नहीं ले सकते ना, यहाँ पर भी येलो कलर मौजूद है। रिमेंबर, अगर यह येलो कलर यहाँ पर भी हो, अगर यहाँ पर हो, जिधर भी हो एज में, तो उसे हम नहीं लेंगे। अच्छा, आपकी मर्ज़ी। आपने नॉन येलो एज ढूंढ लिया, सही है। तो मैं यहाँ से शुरू करता हूँ। अगर आपके पास एक ऐसे, रिमेंबर ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, अगर आपके पास एक ऐसा एक ऐसी कंडीशन आई है कि जिसमें सारे येलो कलर यहाँ पर मौजूद है ना, यहाँ पर भी हो, यहाँ पर भी हो, यहाँ पर हो, यहाँ पर हो। मेरे पास दो ऐसे आए हैं जिसमें येलो कलर मौजूद है, एक तो ये एज है और दूसरा ये। अगर आपके पास ऐसी केस आई हो जिसमें सारे येलो कलर मौजूद हो, तो बिल्कुल घबराया नहीं है। आपने ये मूव सिर्फ फिर फॉलो करना है। सही, आपने ये मूव फॉलो करने हैं, मतलब कि ये क्या है, आर का मतलब है आर अप। तो आप यहाँ पर वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं, वो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो आपने पहले आर को अप करना है। सही है, आर को अप किया, फिर अपर को लिफ्ट की तरफ जाना है। अच्छा, फिर इस तरह किया, फिर एक मतलब एक एक टर्न देना है, फिर आर को उस पर्टिकुलर राइट साइड को नीचे लाना है, नीचे ला लिया,
और फिर यू को, मतलब कि जो अपर हमने वो लेफ्ट की तरफ लिया था, अब हम उसको राइट की तरफ लेंगे। यू को इस तरह कर लिया, सही है। अच्छा, अब इसको हम टर्न करेंगे इस तरह। रिमेंबर, जहाँ से आपने शुरू किया था राइट से, उस पर्टिकुलर सेंटर पर टर्न करेंगे और अब ये रिपीट करेंगे। लिफ्ट अप, रिमेंबर लिफ्ट अप, लिफ्ट को अप किया, अपर को राइट की तरफ लिया, अपर को राइट की तरफ लिया, सही है, और लिफ्ट को फिर नीचे लिया। अच्छा, तो ये दोबारा सॉल्व हो जाएगा। और आप ये सारा किस्सा मैंने क्यों सुनाया, ये इसीलिए ताकि आपके पास एक नॉन येलो एज मिल जाए। अगर रिमेंबर, अगर आपके पास सारा येलो कलर मौजूद है तो आपने ये स्टेप्स बिल्कुल भी नहीं करने। ये मैंने उन लोगों के लिए किया जिसके पास ऐसी कंडीशंस आई है कि सारे येलो मौजूद है ना, सारे एजेस पर येलो मौजूद है। तो उस येलो एज को ख़त्म करने के लिए हमने ये ये मूव किया, सही है। अच्छा, तो अब करना क्या है कि हमने ये नॉन येलो एज ढूंढ लिया, चलो मैंने ये ढूंढ लिया है ना कि ग्रीन। तो जो कलर आपकी तरफ फेस हो रहा है, तो ये आप देखें ना, ये ग्रीन कलर हमारी तरफ फेस हो रहा है, इसको छोड़ना है। इस आपकी जो ऊपर वाला कलर है ना, उसको आपने छोड़ना है। तो मैं इस ग्रीन कलर को अपने पार्टिकुलर सेंटर के पास लेकर जाऊंगा, मतलब कि हम मैंने एक ऐसा सेंटर ढूंढना है जिसमें ग्रीन कलर हो, सही है? और इस ग्रीन को उस पार्टिकुलर ग्रीन सेंटर के पास ले जाना है, सेंटर इसे बोलते हैं। अच्छा, तो मैं ढूंढता हूँ कि किधर ग्रीन है। ग्रीन यहाँ पर मिल गया, सही है, ये मुकम्मल हो गया। अब हमने इस ग्रीन के ऊपर कलर को देखना है, ये है ऑरेंज कलर। तो अब आपने देखना है कि वो ऑरेंज कलर आपके राइट हैंड साइड पर है, मतलब कि इस ऑरेंज का सेंटर आपके राइट हैंड साइड पर है या आपके लेफ्ट हैंड साइड पर है। तो मैं देखता हूँ, तो ये जो ऑरेंज कलर है इसका जो सेंटर है वो मेरे राइट हैंड साइड पर है, सही है, राइट हैंड साइड। अगर आपके लेफ्ट पर है तो कोई बात नहीं, क्योंकि मैंने सबके लिए मूव्स लिखे हुए। और एक चीज़ मैं बता दूं कि अगर आप इस मूव्स को देखते हैं ना तो आपको ऐसा लगा कि यानी कि आप डर जाएंगे ना कि ये क्या है, लेकिन कोई बात, डरना बिल्कुल नहीं है, मैं आपको समझाऊंगा अभी। अच्छा, मैं ये जो ऑरेंज कलर है ये मेरे राइट हैंड साइड पर है, आपके लेफ्ट भी हो सकता है, कोई बात नहीं, थोड़ी देर रुक जाइए आप। जिस जो भी ये लोग ये वीडियो देख रहे हो और उसका जो है ना वो कलर लेफ्ट साइड पर है तो वो थोड़ी देर रुक जाए, और जिसका राइट हैंड साइड पर है वो सुने। अगर आपका वो कलर राइट हैंड साइड पर है तो आपने ये मूव्स अप्लाई करने हैं, लेकिन सबर, पहले आपने एक एडिशनल मूव करना है। अगर वो कलर आपके वो राइट हैंड साइड पर है तो आपने उससे अवे मूव करना है। रिमेंबर, ये जो अपर लेयर है ना, आपने उस पर्टिकुलर सेंटर से अवे मूव करना है, एक यानी कि एक टर्न दे दिया। अब आपने ये मूव अप्लाई करना है, मतलब कि आर अप, यू टूवर्ड्स लेफ्ट, आर डाउन, यू टूवर्ड्स राइट। ये कर लिया। तो जिस सेंटर से हमने अवे मूव किया था, मतलब कि हमारा जो सेंटर था वो ऑरेंज था, इससे हमने जो वो पीस अवे मूव किया था उसको हमने अब टर्न करना है। यहाँ पर ऑरेंज आ गया। अब मैंने क्या करना है, अब मैंने ये मूव अप्लाई करना है, लिफ्ट अप, लिफ्ट अप, अप टूवर्ड्स राइट, सही, एक देख ले, और राइट और लेफ्ट डाउन, ये बस आपने करना है, सही है। अच्छा, इस पूरी कहानी का मकसद क्या हुआ, मतलब कि वो जो मैंने पहले बात की थी, वो जो एच था वो अपनी ठीक जगह पर लग गया है। आप देखें ना, ग्रीन ग्रीन के साथ आ गया। इस पूरी कहानी का जो थीम था वो ये एज ठीक करना था, ग्रीन ग्रीन के साथ आ गया और ऑरेंज ऑरेंज के साथ आ गया, सही है ना। और आप ज़रा इस तरह 40 सेकंड्स पीछे कर ली वीडियो, तो इससे पहले ये वाला जो एच था ना, ये यहाँ पर था, तो हमने इसको भी ठीक रखा और किसी तरीके से ये एज अपनी जगह पर भी आ गया। अच्छा, अब वो लोग जिसका जो वो जो कलर है वो लेफ्ट हैंड साइड पर आ गया है ना, तो बिल्कुल घबराना नहीं है। सही है, मैं आपको बताता हूँ कि आपने किस तरह करना है। अच्छा, यहाँ पर सारे जो है ना वो राइट साइड राइट हैंड साइड पर आ रहे हैं ना, तो कोई बात नहीं,
मैं ज़रा इसको, बस आप सिर्फ देखते रहे, मैं इसको लेफ्ट हैंड साइड पर आपको सिखाने के लिए लाता हूँ। एक मिनट साहब, सब्र कर ले ज़रा। ये मैं इसलिए करूँ ताकि आपको वो पर्टिकुलर केस समझाऊँ ना। अच्छा, हमने अब एक दूसरा एज ढूंढ लिया। सही है, नॉन येलो एज हमने ढूंढ लिया। अब जो कलर हमारी तरफ फेस हो रहा है ना, ग्रीन, इसको हमने ग्रीन, आपके पास दूसरा कलर भी हो सकता है ना, आपके पास ब्लू भी हो सकता है, कोई भी कलर हो। मेरे पास ग्रीन है, मैंने इसको चुन लिया और मैं इसको ग्रीन की तरफ ले जाता हूँ। तो ग्रीन ग्रीन के साथ आ गया, और ग्रीन के जो बिल्कुल टॉप पर कलर है वो है रेड। अब वो मेरे लेफ्ट हैंड साइड पर है, रिमेंबर, वो मेरे, ये देखे ना, रेड है, ये मेरे लेफ्ट हैंड साइड पर है, ये मेरा लेफ्ट है, ये मेरा राइट है। अब ज़रा देखिए, आप ज़रा अपने दिमाग से सोचें, ये कलर कहाँ पर होना चाहिए ताकि पूरा क्यूब बन जाए। दिमाग तो कहता है कि ये कलर यहाँ पर होना चाहिए, कि ग्रीन इधर हो और रेड रेड के सामने हो। लेकिन जब मैं इसको इस तरह टर्न करता हूँ तो पूरा क्यूब गलत हो जाता है। तो इसीलिए हम ये मूव्स अप्लाई कर रहे हैं। अच्छा, जब इससे सबको पता है कि हमने एक एडिशनल मूव ये करना है कि पहले ग्रीन ग्रीन के साथ आ गया और राइट और रेड रेड यहाँ पर लाना है ना, और वो आपके लेफ्ट हैंड साइड पर है, तो आपने एक एडिशनल मूव ये करना है कि आपने उस पार्टिकुलर सेंटर से अवे मूव करना है, एक बस। और अब आपने ये मूव्स अप्लाई करने हैं। इसको ज़रा देखे आपसे, ये वाला। अच्छा, इसमें कहता है, ये मूव कहता है कि लिफ्ट लिफ्ट अप, अपर टूवर्ड्स राइट, लिफ्ट डाउन, अपर टूवर्ड्स राइट। अच्छा, अब हमने जिस सेंटर से अवे मूव किया था, मतलब कि रेड से हमने अवे मूव किया था ना, तो क्यूब को पूरा टर्न करना है, वहाँ पर जाना है, और अब ये मूव लगाना है। सही है, राइट अप, अपर टूवर्ड्स लेफ्ट, एंड राइट डाउन। तो सॉल्व हो गया, मतलब कि रेड रेड के सामने आ गया और ग्रीन ग्रीन के सामने आ गया, ये भी सॉल्व हो गया, हमारा मकसद भी पूरा हुआ और क्यूब ख़राब भी नहीं हुआ। अच्छा, अब हम देखते हैं एक दूसरे नॉन येलो इच को। रिमेंबर, ये ज़रा आप साथ देखते जाए ना, कि पहले हमने ये सॉल्व कर लिया, ये वाला, फिर दूसरे भी कर लिया है ना। अच्छा, फिर मैं इसको, चले मुँह इसको चूज़ करता हूँ, इसको ग्रीन की तरफ ले गया। ऊपर वाला कलर कौन सा है, वो क्या है, वो ऑरेंज है, ऑरेंज मेरे राइट हैंड साइड पर है। तो फिर ये मूव अप्लाई करना है। अब मैं जल्दी प्लान करूँगा क्योंकि आपने अभी सीख लिया है ना। आप सही है, अब मैंने एक दूसरा ढूंढना है। ये ब्लू है, ब्लू को ब्लू की सेंटर की तरफ ले जाऊंगा। ऊपर कलर कौन सा है, वो है ऑरेंज, ऑरेंज मेरे लेफ्ट हैंड साइड पर है। तो लेफ़्ट के लिए ये मूव्स है, लिफ्ट अप, लोअर, इस तरह, फिर अगर, अब ये रह गया ना, ग्रीन ग्रीन के सामने आ गया, ऑरेंज मेरे राइट हैंड साइड पर है। तो फिर राइट के लिए जो है ना, ये ज़रा आप देख लें यहाँ पर, विन सेंटर ऑन राइट, मतलब कि ये जो इस पर्टिकुलर कलर का जो सेंटर है वो जब आपके राइट हैंड साइड पर हो, तो आपने ये मूव्स प्ले करने हैं। और ये है आर अप, अपर टूवर्ड्स लेफ्ट, आर डाउन, अपर टूवर्ड्स राइट। तो इसको टर्न करना है उन पर्टिकुलर सेंटर की तरफ, और फिर लिफ्ट अप, लोअर टूवर्ड्स, अपर टूवर्ड्स राइट, और फिर लोअर डाउन। सही है, तो इस तरह करते करते आपका पूरा सेकंड लेयर सॉल्व हो जाएगा। अब मेरा जो है ना वो दो हो गए, अब दो रहते हैं ना। तो मैं इसको भी मैंने अपनी सेंटर की तरफ ले आया। ऊपर कौन सा कलर, वो ऑरेंज है, ऑरेंज मेरे लेफ्ट हैंड साइड पर है। अवे मूव करूँगा, इस तरह इस तरह। सही है, फिर
ये भी अपनी सेंटर पर लगाए, लेकिन बस अब आप देखें ना कि 3 सॉल्व हो गए, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये रहता है। जब ये भी सॉल्व हो जाएगा, मतलब कि ये वाला एज यहाँ पर आ जाएगा, तो हमारा सेकंड लेयर कंप्लीट हो जाएगा। सही है? तो ये भी बहुत इजी है। ऊपर कलर कौन सा है? वो ग्रीन है। ग्रीन मेरे राइट हैंड साइड पर है। एडिशनल मूव ये है कि मैंने इसको अवे मूव करना है। सही है? अब ये मेरे राइट हैंड साइड पर था, तो मैंने ये मूव्स अप्लाई करने हैं। आर अप, यू यू टू, आर अप। सही है? तो इसी तरह सॉल्व करते करते आपका सेकंड लेयर भी सॉल्व हो जाएगा। सही है? तो नेक्स्ट वीडियो में बात करूँगा कि आपने किस तरह थर्ड लेयर को सॉल्व करना है। और आप अगर आपको समझ अभी भी नहीं आया ना, तो आप दोबारा वीडियो जो है ना वो वीडियो को दोबारा देख ले, और थोड़ा सा स्लो मोशन में देख ले वीडियो को। सही है? थोड़ी सी वो स्पीड कम कर ले, ताकि आपको हर एक बात की समझ आए। सही है? और मैं आपको दोबारा बताऊंगा कि इससे ज़रा आप एक स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लें, ये आपको बहुत काम आएगा ना। सही है? इसमें अच्छा, रूबिक्स क्यूब का जो है ना वो सेकंड लेयर मुश्किल होता है। सही है ना? सेकंड लेयर, ये मिडल, इसको मिडल लेयर भी बोलते हैं। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने किस तरह थर्ड लेयर को सॉल्व करना है। तब तक आप इस पर ज़रा प्रैक्टिस करते रहे, तब तक मैं थर्ड लेयर को भी सॉल्व करता हूँ। मैं आपको तरीका नहीं सिखाऊंगा, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में सिखाऊंगा, है ना। लेकिन ताकि आपका यकीन आ जाए कि मैं आपको ये चीज़ सिखा सकता हूँ। सही है? तो इसलिए मैं ये थर्ड लेयर भी पूरा क्यूब में सॉल्व करके देता हूँ आप लोगों को। तब तक आप प्रैक्टिस करें, मैं इसको सॉल्व करता हूँ। सही है? तो जब आप मेरी ये सारी वीडियोस देखेंगे ना, तो तब आप लोग फिर भी इस क्यूब को इस तरह सॉल्व करेंगे। सही है? और आप वीडियो को बार बार देखें और इसे स्क्रीनशॉट ज़रूर लें। और अगर आपको फिर भी समझ नहीं आया ना, तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं कि मैं इसको दोबारा वीडियो को कर लूँ। आपकी हेल्प के लिए मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।